मेरे लिए पार्सल आया सच्ची सही बोल रहा था। हाँ, चल फिर। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं क्या आया है मेरे लिए गिफ्ट। तो जब मैं केसी गया था और पिछली वीडियो मैंने ऐसे ही ख़त्म कर दी थी, तो एक्चुअली मैं वहाँ गया था ये सामान लेने के लिए। वहाँ पे 2 सामान आए थे, कुछ टाइप है, कुछ गिफ्ट टाइप का है, कुछ पैकिंग है। तो इसको 1 बाय 1 खोल के देखते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस न्यूज़पेपर से। कुछ लग रहा है मुझे कप टाइप का। ओपन करते हैं ठीक से। तो ये है, अरे वाह, चाय का कप। 1 2 3। आई लव दिस। ये बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं कप। इसमें चाय पीने में मज़ा ही आ जाएगी। एक हुंडे टाइप का कप है, इसमें कुछ पकड़ने के लिए नहीं है पार्ट, लेकिन ये हुंडे टाइप का कप है और मज़े आ जाएंगे इसको। तो एक हुआ हमारा ये पार्ट। सेकंड वन, जादू के अंदर एक और जादू। इसके अंदर है। सबसे पहले ये कुछ पार्ट देखते हैं क्या है। ओके, ये कोई बेल्ट टाइप की है। एक ये शायद कुछ फोन रखने वाला है, पेजर वेजर रखने वाला है कुछ। अब कुछ समझ में आ रहा है ये क्या है। खुलेगा किधर से? ओके, ओ आई सी, ये है DSLR के जो लेंस होते हैं उसको रखने वाला पाउच। दैट्स रियली गुड गुड गुड। 2 हैं और ये पार्ट है। आई थिंक ये यहाँ साइड पॉकेट में लगता है। और छोटी वाली डोरी और कैमरा रखने का केस। ओहो, बहुत ही अमेजिंग चीज़ है। पता नहीं कौन छोड़ के गया था केसी में, पर मुझे मेरे ब्रदर ने कॉल करी कि बोला कि यहाँ पर तुम्हारा कुछ रखा है कंटेंट, सामान लेके जाओ। तो जब मैं लेके आया हूँ तो ये बहुत ही अमेजिंग चीज़ है। ना जाने कितना रखा है, पर बहुत ही अच्छा लग रहा है ये। तो वापस रख देते हैं। ये सबसे बेहतर है कि हम अगर ट्रैवल करते हैं कहीं तो लेंस को रखने के लिए कहीं ना कहीं जगह चाहिए होती है। ये बहुत सेफ केस है। तो सारा का सारा कंटेंट जाता है अंदर। तो जिसने भी ये भेजा था वहाँ केसी में, तो थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा लगा ये गिफ्ट, स्पेशली ये जो कप है, जो स्पेशली मेरे लिए, मतलब वो भी मेरे लिए है, बट वो मेरे कैमरे को सेफ रखेगा, प्लस ये मुझको सेफ रखेगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। ये था गिफ्ट का अनबॉक्सिंग। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते हैं किसी और जगह पे, कहीं और नज़ारों के साथ, किसी और इशारों के साथ। थैंक यू सो मच।